وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. بابا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة إني بالكساء اليماني فغتيني به فاتيته بالكساء اليماني فغتيته به فقلت انظروا اليه واذا وجهه يتلال كانه البدر في ليلته تمامه وكماله فما كانت الا ساعه واذا بولد الحسن قد اقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرت أفادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء. صلوات صل على محمد وعلى محمد. وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هودي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة أفؤادي
فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وخاك تحت الكساء فدنا الحسين نهو الكساء صلوات اللهم صل على وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله وتاذن لي ان ادخل معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع امتي قد اذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فاقبل عند ذلك ابو الحسن علي بن ابي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا ابو الحسن ويا امير المؤمنين فقال يا فاطمه اني اشم عندك رائحه طيبه كانها رائحه اخي وابن امي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نهو الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نهو الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيدي اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لهمهم لهمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سمواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضئية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم آل بيت النبوة ومعد الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أهبط للأرض ليكون معهم ساسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأ السلام يخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مضهية ولا قمرا منيرا
ولا شمسا مزئيه ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا لاجلكم ومحبتكم وقد اذن لي ان ادخل معكم فهل تاذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا امين وهي الله انه نعم قد اذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لابي ان الله قد اوحى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال علي لابي يا رسول الله اخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا ونزلت إلا ونزلت عليهم الرحمة وخفت بهم الملائكة واستغفرت لهم الى ان يتفرقوا فقال علي عليه السلام اذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبه صلوات اللهم صل على محمد وال محمد فقال ابي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرساله نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم الا وفرج الله همه ولا مغموم الا وكشف الله غمه ولا طالب حاجه الا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام اذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والاخره ورب الكعبه إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على یہ شرف کم تو نہیں ہے میری قسمت کے لیے یہ شرف کم تو نہیں ہے میری قسمت کے لیے میں بھی بلوایا گیا ہوں شیخ کی مدحت کے لیے میں بھی یہ شرف کم تو نہیں ہے میری قسمت کے لیے میں بھی بلوایا گیا ہوں شیخ کی مدحت کے لیے لے گئے اشک عذاب محشر میں ہم یہ سوچ کر کوئی تو سوغات ہو خاتون جنت کے لیے صلوات بر محمد و آل محمد اب میں درخواست کروں گا زوار خاور عباس صاحب سے اللہم صلی علی محمد و آل محمد آئی نئے بابا ہے جائے نئے اپتی ہے چاہے میرے بابا ہے چاہے میری اپتی ہے میرے بابا جاتی ہے میرے سید بابا میری اپتی چاہے میرے بابا میری اپتی چاہے میرے بابا میں میری اپتی چاہے یاد ہے میرے بابا میں چاہے میری اپتی چاہے بابا میں یاد ہے بابا میں اپتی چاہے بابا میں چاہے اپتی چاہے میں بابا میں بابا میں اپتی چاہے میں بابا میں جلی اپتی چاہے بابا میں دعائیں بابا میں بابا چاہے میں اپتی چاہے بابا
मैं बाबा जाय मैं उठी बाबा मैं बाबा जा मैं बाबा मैं उठी दुआए मैं बाबा जाय मैं बाबा जाय मैं उठी दुआए अब मैं दरख्वास्त करूंगा कामिल से तो तशरीफ लाए और नजराना अकीदत पेश करें सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद शबे शहादत बीबी का पुरसा इमाम जमाना को यबना जहरा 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 थी जिसके जहन में करबो बला या मैं दिलो उसका पुरसा वो जिससे फिदक भी छीना गया या मैं दिलो उसका पुरसा दिल भर के जिसे रोने ना मिला या मैं दिलो उसका पुरसा जलता हुआ दर था जिस पे गिरा या मैं दिलो उसका पुरसा या मैं दिलो उसका पुरसा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा मौला वो मुसीबत कैसी थी हैदर के गले में रस्सी थी किस कब से आपकी दादी ने दरबार की मुश्किल देखी थी दरबार की मुश्किल देखी थी वो जिसको अपना हक न मिला या मैं दिलो उसका पुरसा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा जो करबो बला को पहले से सीने से लगाए रखती थी दर जिस पे गिरा था वो पहलू हैदर से छुपाए रखती थी हैदर से छुपाए रखती थी वो जिसको अली ने गुस्ल दिया या मैं दिलो उसका पुरसा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा वो नस्ले यजीदी थी जिसने इस मरकत को पामाल किया ये नूरे पयंबर की है लहद जलता नहीं इस पर कोई दिया जलता नहीं इस पर कोई दिया वो जिसकी लहद है बेसाया या मैं दिलो उसका पुरसा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा यबना जहरा
गर्दन पे खंजर जिसकी चला था कितने पहर का वो प्यासा, तपते हुए सहरा में देखा बेगोरो कफन था एक लाशा, बेगोरो कफन था एक लाशा। पामाल हुआ जिसका बेटा या मैं दीलोस का पुरसा, यब नजहरा देते हैं हमेशा अहले अदा, अकबर का पुरसा बीबी को अब्बास का पुरसा देते असगर का पुरसा बीबी को, असगर का पुरसा बीबी को। जिसको देते हैं हम पुरसा या मैं दीलोस का पुरसा, यब न जहरा। हर शाम का बदला लेना है, हर दिन का बदला लेना है। जब गैबत का पर्दा उठे मौसम का बदला लेना है, मौसम का बदला लेना है। मौसम न रहा जिसका जिंदा या मेहदी लोस का पुरसा, यब न जहरा। पहलुए शिकस्ता मजलूमा दुनिया से आज गुजरती है, हर फर्शे अज़ा पर अबी कमर रुमाल में आंसू भरती है, रुमाल में आंसू भरती है। हम अहले अज़ा है जिसकी दुआ या मैं दीलोस का पुरसा, यब न जहरा। सलावात बर मोहम्मद। बिज़्ज़ते खत्मी रसूल कौन है ज़हरा के सिवा, किसको मालूम है ये राज खतीजा के सिवा। इल्म हो रिज़्क हो या इज्जत दौलत की तलब, कौन देगा हमें कंबर तेरे मौला के सिवा। बाद शब्बीर भला कौन जलाएगा चराग, कब्र अहमद पे कोई फातिमा सुगरा के सिवा। कहती थी ओन मोहम्मद से अली की बेटी, जाना मक्तल में मगर साहिल दरिया के सिवा। आ गई शाम गरीबा जो पसे कत्ल हुसैन, कोई पहरे पे न था जैनब कुबरा के सिवा। एक ये गम भी रुलाता है सिवा आबिद को, कैद से लुट के सब आए सकीना के सिवा। फजलो पाकिर का रुकैया का पसे शाम अलम, कोई पुरसा न रहा जैनब दुखिया के सिवा। किस तरह सीनाए अकबर हुआ सच चाह की बात, कौन बतलाएगा भला जैनब लैला के सिवा। बोली बीमार मेरा भाई मसीहा था मेरा, कौन समझेगा मेरा दर्द मसीहा के सिवा। बोली सुगरा तेरे कदमों के निशान देखती हूँ, भाई क्या छोड़ा यहाँ नक्श कफे पा के सिवा। मेरी माँ ने मुझे रेहान सिखाया नहीं कुछ, मद हैदर के सिवा मातो मुगरिया के सिवा। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब मैं बुलाऊंगा जनाब मीसम को कि मीसम आके अपना कलाम पेश करें। मीसम
अगर बीसम बाहर हैं तो आ जाएं। अच्छा चले, मैं रिफत सुल्तान को दावत देता हूँ, वो तशरीफ लाए। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जिंदा रहने के लिए शह की अज़ा काफी है, जिंदा रहने के लिए शह की अज़ा काफी है, बस हमें फातिमा ज़हरा की दुआ काफी है, बस हमें फातिमा ज़हरा की दुआ काफी है। चाहे जितनी भी मुखालिफ हो जमाने की हवा, हमको अब्बास के परचम की हवा काफी है। चाहे जितनी भी मुखालिफ हो जमाने की हवा, हमको अब्बास के परचम की हवा काफी है, जिंदा रहने के लिए शह की अज़ा काफी है। सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, खुदा का तोहफा पे मुस्तफा है शहजादी, नबी के सजदों का गोया सिला है शहजादी, कभी जो रद न हो ऐसी दुआ है शहजादी, अताओं पर भी मुसलसल अता है शहजादी, फरिश्ते इनका बड़ा एहतराम करते हैं, रसूल इनको अदब से सलाम करते हैं। सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, चिरागे सहने हरम की है रोशनी जहरा, शरीयतों के चमन की है दिलकशी जहरा, ये दो जहां में है यकताई आपकी जहरा, बनाई नहीं अल्लाह ने दूसरी जहरा, ये मान लीजिए मोहम्मद का मान जहरा है, खुदा गवाह रिसालत की कान जहरा है। सैयदा फातिमा, सैयदा फातिमा, बनी जबीन विलायत के वास्ते झूमल, बना है शेर खुदा का जो आपका शौहर,
पिदर रसूल खुदा है इमाम ग्यारह पिसर नहीं है कोई जमाने में आपका हमसर कहाँ जमाने की माए है और कहाँ जहरा वो जिसने दीन को पाला है ऐसी माँ जहरा सैयदा फातिमा सैयदा फातिमा उसूल दीन का मजहर है फातिमा जहरा इमामतों का मुकद्दर है फातिमा जहरा तहारतों का समंदर है फातिमा जहरा शरीक कार पयंबर है फातिमा जहरा अली की तरह मोहम्मद के काम आती रही जो आए राह में कांटे उन्हें हटाती रही फातिमा सैयदा सैयदा फातिमा यही है उम्मे अबीहा रसूल की दुख्तर निसा नाम है तस्वीर शाफ़े महशर है वक्फ इनके लिए ही सलाम पैगंबर इन्हीं का दर है सभी की शिफातों का दर नबी की बेटी का जो भी ना एहतराम करे नबी के कल्ब में कैसे भला कयाम करे सैयदा फातिमा दरे बतूल से गर्राबता नहीं होगा नबी के कुर्ब से कुछ फायदा नहीं होगा जो इनका दम भरे बे आसरा नहीं होगा ये राजी हो तो खुदा भी खफा नहीं होगा खुदा रसूल का पैहम सलाम है उस पर जो इनका बंदा है दोज़ख हराम है उस पर सैयदा फातिमा सैयदा फातिमा जहाँ में आपका घर है वो आलीशान का घर पे रसूल सकूं और इत्मीनान का घर रिसालतों के लिए है बड़ी अमान का घर जमीन पर है फजीलत के आसमान का घर नहीं करेगा जो तादीम आपके घर की हमेशा ठोकरे खाता फिरेगा दर दर की सैयदा फातिमा दरे बतूल है फर्शे जमीन पर अर्शनुमा दरे बतूल है अर्शे उला से भी आला दरे बतूल है काबे के वास्ते क़िबला दरे बतूल है क़ुर्बे इलाही का ज़ीना छुपेगी बात ये ताहश्र चुभेगी बात ये ताहश्र कल्बे हासिद में ये दर वो दर है जो खुलता है सेन मस्जिद में सैयदा फातिमा सैयदा फातिमा हुआ जो बाद मोहम्मद बयान हो कैसे लिखूं मैं किस तरह करतूत कलमा गोयों के जिसे अदब से मोहम्मद सलाम करते थे लगीन लाए उसी दर पे आग के शोले सितम शियारों ने जन्नत का दर जलाया है ये कलमा गोयों ने अल्लाह का घर जलाया है सैयदा फातिमा Allah'a emanet olun.
मुश्किलों का शुक्रिया हम पर इनायत हो गई, मुश्किलों का शुक्रिया हम पे हम पर इनायत हो गई। या अली मुश्किल खुशा कहने की आदत हो गई। बुग़्ज़ कीना और अदावत उस्वाए हैदर नहीं, इसी इसलिए हमको भी इन तीनों से नफरत हो गई। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब मैं आखिर में मेरा मीसब से दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ लाएं। आवाज़ें बुलंद तर सलावात। पर खुशनूदी इमाम ज़माना बुलंद तर सलावात। शुरू में मनकबत के एक दो चंद अशआर। सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ, सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ, सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ, लाल पीली मस्जिदों को फिर गिराने के लिए। सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ, सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ, लाल पीली मस्जिदों को फिर गिराने के लिए। सब मुनाफिक अपनी कब्रों से निकाले जाएंगे, सब मुनाफिक अपनी कब्रों से निकाले जाएंगे, फिर फिदक के बाग में फांसी चढ़ाने के लिए। खत्म हो जाएंगे इस दुनिया के सब मुल्ला उमर, खत्म हो जाएंगे इस दुनिया के सब मुल्ला उमर, सिर्फ मोमिन होंगे दुनिया को सजाने के लिए। कातिले मोहसिन को गलियों में घसीटा जाएगा, कातिले मोहसिन को गलियों में घसीटा जाएगा, देखते हैं कौन आता है बचाने के लिए। तेग ले कर जाएंगे मौला मदीने की तरफ, तेग ले कर जाएंगे मौला मदीने की तरफ, इंतकाम कर्बला का दिन मनाने के लिए। सारे मौलाई भी मौला के चलेंगे साथ साथ। एक सलाम के चंदा शाह। आज रुखसत हो रही है तुमसे ज़हरा याली, आज रुखसत हो रही
बड़ी है तुमसे ज़हरा याली। क्या कहूँ दिल में ख्याल आते हैं क्या क्या याली। आज रुखसत हो रही है तुमसे ज़हरा याली। हाँ मदीने वालों को था मेरा रोना ना गवाह। हाँ मदीने वालों को था मेरा रोना ना गवाह। आज से उगाना इन्हें लोगों को शिकवायानी। दुश्मनों को तू लाने देना मेरी लाश पर। दुश्मनों को तू लाने देना मेरी लाश पर दाए शब में मेरी मैयत उठाना यानी। आज रुखसत हो रही है तुमसे ज़हरा यारी। सलाम अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुल्द में क्यों जाऊं मैं गाजी का रोजा छोड़कर। खुल्द में क्यों जाऊं मैं गाजी का रोजा छोड़कर। मुझको ये जन्नत मिली है सारी दुनिया छोड़कर। सिर्फ खैमे से कदम बाहर रखा अब्बास ने। सिर्फ खैमे से कदम बाहर रखा अब्बास ने। लश्कर आदा खड़ा है दूर दरिया छोड़कर। हजरत अब्बास क्या असर सदा देते अगर मौत झोले तक चली आती किनारा छोड़कर। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। इससे पहले कि मैं मौलाना को दावत दूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अल कुरान सेंटर के जो प्रोग्राम्स हैं शब जुमा है जिसमें हम पिछले दो जुमेरा से बाकायदा यहाँ जमा हो रहे हैं। आप सब हजरात से दरख्वास्त है कि आप भी आएँ। फिर जुमे की नमाज है, अगले जुमे को नमाज 1:15 पर होगी क्योंकि 1 घंटा आगे बढ़ जाएगा। दूसरी बात ये मैं दरख्वास्त करूँगा, हमने अभी तक फरवरी मार्च का रेंट ले लिया, हम शॉर्ट हैं, तो मैं दरख्वास्त करूँगा कि तमाम मेंबर अपनी पेमेंट मंथली जो है वो कर दें। और उसके अलावा मैं साकिब से दरख्वास्त करूँगा कि आज ज़रा डब्बा भी घुमा दें ताकि कुछ आंसू पहुँच जाए। अब मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब मौलाना साहब हुसैन साहब से कि मेंबर ऑफ रोज सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। اللهم صل على محمد وعلى آله.